ये दूसरा, ये ओल्ड वन है, ये न्यू वन है। शू चेंज करेंगे, फिट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। ये सन्नी है, 2025 मॉडल है। क्रैंक हो रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा, आपको मैं दिखा रहा हूँ। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रॉब्लम फाइंड आउट करके सॉल्व करेंगे स्टेप बाय स्टेप। के लिए हम लोग फॉल्ट कोड रीड किए, लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है। तो हम लोग क्या मैनुअली चेक करेंगे बाहर जाके, पेट्रोल आ रहा है नहीं आ रहा है, इग्निशन में कॉइल में करंट आ रहा है नहीं आ रहा है, वो भी देखने का। ठीक है, वही हिसाब से काम करेंगे। मैं इसका फ्यूज बॉक्स खोला, लेकिन इसमें से ये हो गया अपना इंजन का, इसमें आ रहा है। ये इग्निशन का ये भी आ रहा है, ये है पंप का, ये भी आ रहा है। इसमें से फ्यूज खराब नहीं है, सब आ रहा है, सही है। तो दूसरा स्टेप चेक करेंगे हम लोग, पेट्रोल आ रहा है नहीं आ रहा है। हमको ना इधर से फ्यूल पंप का लग रहा है, तो हम लोग कभी चालू हो रहा है, कभी नहीं हो रहा है। फ्यूज तो अच्छा है, तो हम लोग क्या करेंगे, फ्यूल पंप चेंज करेंगे और देखेंगे। इसके लिए सीट निकाल के चेक करना पड़ता है। सीट निकाला मैं, ये कैप निकाला, उसके बाद ये चेंज करेंगे। दूसरा फ्यूल पंप लग डालेंगे, गाड़ी रेडी। चेंज करेंगे, फिट करेंगे, स्टार्ट करेंगे, देखेंगे। थोड़ी सबसे फिट किए, तो अभी ये गाड़ी स्टार्ट करेंगे। इग्निशन ऑन करेंगे, थोड़ा टाइम रुकेंगे, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे। सक्सेसफुल।